सब बाहर निकालने हैं। मैं आपको समझा देता हूँ कैसे निकाला जाता है बाहर। इसको चिमटी से बाहर निकालना है, एक चिमटी लेना है और काया से एक एक बार निकालना है। ये देखो धीरे धीरे सब ये कचरा बाहर निकालना। सब ये एक एक पॉइंट बाहर निकाल के पूरे पूरे छेद को आप खुले करने हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। आपका काम बिल्कुल क्लियर हो जाए। अगर समझ में नहीं आए तो कॉल करें। मेरा कॉल नंबर है 8003539834 यानी 8003539 ये अपना नंबर है। कोई चीज़ समझ में नहीं आवे तो कॉल करना, मैं आपको आसानी से बता दूंगा। बेफिक्र नो संकोच आप मुझे पूछ सकते हो। मेरे नंबर हैं 8003539834। अभी इसके अंदर आपने साफ सफाई कर ली है बिल्कुल। अभी अपनी आईसी सोमाली साड़ी, इसका आईसी का नाम है सोमाली साड़ी। ये सोमाली साड़ी आईसी इसको अंदर डालते ही चालू हो जाएगी टैप, बिल्कुल वेल ओके गारंटी के साथ। ये कम ही पैसे की आती हैं लेकिन अपना अच्छा बेनिफिट है। बहुत ही बिल्कुल सुपर हिट काम है ये काम सीखने से बहुत ही बेनिफिट मिलता है, बहुत ही अच्छी कमाई हो जाती है और कम पैसे में व्यापार हो जाता है और बिल्कुल सरल काम है ये। बिल्कुल ये अंदर डाली ऐसे घुमाई, फिर इसको शोल्डर करना और कुछ नहीं करना। शोल्डर करते स्टार्ट होगी, बस ये हो गया। इसको शोल्डर करना है, कुछ टाइम नहीं लगेगा ज़्यादा। टक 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 तो उड़ेगा। हो गया शोल्डर होते कोई टाइम नहीं लगता है। ये हो गया, बस हो गया ये। रुको, बस ये हो गया शोल्डर। ये मशीन लगी, टका आईसी लग गई है, वेलो हो गई आईसी। अब इसके ऊपर ये पत्ती लगानी, खाली पत्ती लगाई और सलू बस। ये नट लगाने के बाद ये नट कस देना है। अब कसने के बाद ये काम आ जाएगी। एक वेल को स्टार्ट बजेगी, वेल होके बजेगी, ये टकाटक बजेगी। इसकी आवाज़ बहुत ही अच्छी आएगी, सुपर हिट आवाज़ आएगी इसकी। ये टैप बहुत ही गजब टैप है, इसलिए ज़्यादातर ये टैप खरीदे, बहुत ही बेस्ट टैप है। और हेवी प्लेट है, हेवी आईसी डाली हुई है। सोमर साल 2 डबल आईसी लगती है इसके अंदर। गजब टैप है ये, मैं बहुत ही सुपर हिट है, बहुत ही बेस्ट टैप है ये, बहुत ही गजब टैप। अब इसको चेक करें, आवाज़ निकाला या नहीं निकाला चेक करते हैं अपन। ऐसी डाल दी है और ऐसी को शोल्डर भी कर दिया है। और अब तो क्या करना है, फिर चेक करना है। चेक करके भैया को देनी है और इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। अब स्पीकर का वायर लगा दो, वायर लगा के फिर चेक करना है बजती हैं या नहीं बजती हैं। अगर बजती है तो कैसी बजती हैं, आवाज़ गजब निकालती है कि नहीं निकालती हैं, साउंड कितना क्लियर निकालती है, एकदम क्लियरिटी बेस्ट बेस्ट और बहुत ही सुपर हिट बैठनी चाहिए। तो अपन ने काम किया है जो अच्छा किया है। नहीं अच्छी बजेगी तो कोई मतलब नहीं है काम करने से, कस्टमर नाम से आना चाहिए। ये अपना काम बहुत गजब होना चाहिए। अब इसको पिन डाल देनी अंदर, पिन नहीं आती है, जैसे स्विच वायर रखना है। इस टाइप का पेन है नहीं, इसको ऐसे डाल देना है। ये हो गया, ये हो गया, बस हो गया ये। तो अब ये आवाज़ निकाला नहीं निकाला चेक कर लेते हैं अपन। ये लाइट डाले, लाइट आ गई है, ऊपर लाइट आ गई, म्यूजिक इंस्टॉल हो गया है। ये टैप हो गई अपने टकाटक, अपना काम क्लियर हो गया एकदम वेल ओके। अब इसका ढक्कन लगा दो और काम कंप्लीट करो, बिल्कुल वेल ओके। धन्यवाद, सब्सक्राइब करते रहना और बेल बटन दबाना और आगे से आगे शेयर करते रहना। सुपर हिट, थैंक यू, धन्यवाद।
पूरा करेगा।